पन्ना के देवेंद्र नगर में एक बार फिर से अनादि टीवी की खबर का बड़ा असर हुआ है। अनादि टीवी ने देवेंद्र नगर सलेहा रोड की जर्जर हालत को लेकर प्रमुखता से खबर दिखाई थी, जिस पर पन्ना कलेक्टर सुरेश कुमार ने प्रमुखता से संज्ञान लिया और लोक निर्माण विभाग के अधिकारियों को मरम्मत करने के निर्देश दिए हैं। कलेक्टर के निर्देश पर 24 घंटे के भीतर ही पीडब्ल्यूडी के अधिकारियों ने सड़क के गड्ढों का मरम्मत कार्य शुरू कर दिया है, ताकि आने जाने वाले लोगों को अत्यधिक समस्याओं का सामना न करना पड़े।